kilometer I guess. वेलकम बैक टू माय चैनल द डिम्पल गर्ल। प्रथम तो आपण मैंने समस्त को नवा वर्षर हार्दिक अभिनंदन। आशा कर ये वर्षटा शुभमय जाओ। तो आम मैंने आमर 31st नाइट स्पेंड करने आम मैंने प्लान कर फुलबाणी गोटे नेचर रिट्रीट जाकि रही। तो बाटर आम नयागढ़ रही आम ब्रेकफास्ट करूँ से चाह पीकि आम बाहरी जाइलु फुलबाणी बाटर बहुत मौज मस्ती करके बस रे मजा करी जाइलु आम फुलबाणी पहुँची। तो आग को देखते देखिए फुलबाणी फुल वीडियो। मॉर्निंग गाइस, एबे हम मैंने अच्छु फुलबाणी नेचर रिट्रीट रे जोटा कि भुवनेश्वर हमको 5 आवर्स लगी आसिया पे। यहाँ कंधमाल डिस्ट्रिक्ट रे जाऊँगी दैट टू फुलबाणी स्टार्टिंग रे। कंधमाल माने आपण माने जानी थिबे बोधे एटा हैला माने ट्राइब मानकर लैंड जोटा कहती कि से जोटू सेटा स्टार्ट हेची ट्राइब मानकर लैंड दैट इज कॉल्ड कंधमाल। तो कंधमाल जोटा यहाँ गोटे अनएक्सप्लोर गोटे पार्ट थिला ओडिशार, बट एबे एबे सबू इंस्टाग्राम यूट्यूब सबू द्वारा ये लोक मान पाखक जाइए एबे लोक मैंने ये बहुत आसुचंती। आम मैंने काली भी देखिलु बहुत सारा लोक मैंने ये थिले टूरिस्ट माने बुलुथिले जो माने कि भुवनेश्वर अलग अलग जगार वेस्ट बेंगल रु सब आसुचंती। तो ये जगहटा जन गोटे मिस्टर राजेंद्र यार प्रॉपर्टी ओनर गोटे प्राइवेट प्रॉपर्टी यहाँ। इट्स क्लोज टू लाइक नेचर इको रिट्रीट टाइप से टाइप ही अच्छी तांकर, बट टिके डिफरेंट अच्छी तांकर सब खाइबा एंड ऑल सेटा आपको वीडियोज रे देखैदेवी केमती कौन तांकर थिला। प्राइस इंक्लूडिंग लंच डिनर आउ नेक्स्ट डे रो ब्रेकफास्ट अच्छी तांकर पूरा आपन पैकेजटा रहिबो। भल अच्छी बहुत माने सराउंडिंग टा सकाळु सकाळु उठी पूरा कुहुड़ी बहुत भल लगुच बागटा। राति आम मैंने ये बनफायर भी करूँ फैसिलिटी बनफायर ग्रिल चिकेन एंड ऑल से आमको सब प्रोवाइड करते। बहुत ही भल प्रॉपर्टी ओनर बहुत हम्बल पर्सन से मैंने आम सांगे आमर पूरा आम सांगे रही छोट छोट कथा सबू आम सांगे से आमर ये बुझी। तो पाखापाखि बहुत जगह बुलायापी अच्छी 4-5टा वाटरफॉल भी अच्छी जोटा कि आम आज जीवार अच्छी। तो मुझे गले आपण मानक सेठिकार वीडियो देखा तार डिटेल्स कहीदेवी। तो वीडियोटी को आगू देखूँ जाना। Sebutlah. Mantap. Nota video so ready go. Bunda bunda bisa follow lah.
only the हाँ बीच टा हाँ बसी सारी ବଢିଆ ବଢିଆ ଜାଗା ଅଛି ଏପଟେ ପାଣି ପାହାଡ଼ हेलो गाइस
हाय गाइस मैंने आम ए आसीचु पुतुड़ी वाटरफॉल जोटा कि आम फुलबाणी 22 किलोमीटर थिला रास्ता टिके ठीक टिके लास्ट 1 किलोमीटर टिके टफ थिला टिके भल नथिला रास्ता टिके बट जगटा बहुत ही सुंदर है वाटरफॉल बहुत वाटरफॉल जाइए मु ऑलरेडी बट यहाँ बहुत भल लगुच मत ये बहुत लोक मैंने आसिकी भोजी भी कर देखिपारे डांस कर भोजी कर एंजॉय कर सब पुतुड़ी वाटरफॉल में किसी टाइम स्पेंड कला आम मैंने लंच करी फेरी आसलु भुवनेश्वर जोटा कि 5-6 घंटा लगी समस्ते बहुत टायर्ड थे तो आम आउ कि जगह एक्सप्लोर करें मे बी नेक्स्ट टाइम आम मैंने दारिंगबाड़ी मंडासी प्लान करूँ तो देखा स्टे ट्यून गाइस बाय बाय थैंक यू।